हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे मैकबेरी सिरप के बारे में। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। मैकबेरी सिरप 100 ml के बोतल आते हैं। मैकबेरी इसका ब्रांड नाम है और इसमें 5 तरह के इंग्रेडिएंट होते हैं और ईच 5 ml में डेक्स्ट्रोमेथाजोन हाइड्रोब्रोमाइड आपको मिलेगा 10 mg, एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड मिलेगा 15 mg, क्लोरफेनामाइन मिलेगा 2 mg और फिनाइल एफिन आपको मिलेगा 5 mg और उसके साथ साथ मेंथोल 1.5 mg मिल जाएगा। इसका यूज़ सूखी खांसी और बलगम वाले खांसी को ठीक करने के साथ एलर्जिक और सर्दी जुकाम वाले सिम्टम्स को ठीक करने के लिए उपयोग किया जाता है, जैसे कि छींक आना, नाक से पानी आना, आंखों से पानी आना, गले में इरिटेशन होना। इस तरह के सिम्टम हो तो इस सिरप का यूज़ किया जा सकता है। इसमें यूज़ किया गया एम्ब्रोक्सल एगमिकोलाइटी है, जो बलगम को पतला करके बाहर निकालने में काम करता है। डेक्स्ट्रोमेथाजोन हाइड्रोब्रोमाइड है, कफ सप्रेसेंट है, जो खांसी में रिलीफ देते हैं। फिनाइलेफिन ए डिकंजेशन है, जो सर्दी जुकाम के कारण बंद नाक को ठीक करते हैं। क्लोरफेनामाइन मिलेस ए एंटी एलर्जिक, जो रानी नोज, वाटरी आइज और छींक आना जैसे सिम्टम्स को राहत पहुंचाता है। और मेंथल गले में होने वाले इरिटेशन को ठीक करते हैं। डोज के बात करें तो एडल्ट में 10-10 ml दिन में 2 से 3 बार ले सकते हैं। इसको आप खाना खाने से पहले या फिर खाना खाने के बाद भी ले सकते हैं, या फिर आप डॉक्टर से बताए अनुसार इस सिरप का यूज़ करें। इस सिरप को लेने के बाद कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स हो सकता है, जो समय के साथ साथ अपने आप ठीक हो जाता है, जैसे कि हेडेक हो सकता है, नाउसिया हो सकता है, वोमिटिंग भी हो सकता है और स्टमक अपसेट भी हो सकता है और आपका नींद भी ज़्यादा हो सकते हैं। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करें।